الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا إِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا وَطَعَامًا وطعاما ذا عسرة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا صدق الله العلي العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ومولانا مقتدانا بالقاسم محمد، اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد. حضرات عزاداران سرکار سید الشہداء اور سوگواران و ماتمداران شہداء کربلا بطفیل چہاردہ معصومین علیہم السلام اور بتائید جناب معصوم عالم حضرت بطول بنت رسول جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ کے سامنے مسلسل ماہ محرم کے عشر اول میں محرم کی پہلی تاریخ سے آج آٹھ محرم کے عنوان تک حسینیہ سبتین آباد کے اس ممبر سے آن لائن حسینی چینل کی جانب سے جو گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے، اس میں سورہ احزاب کی جس آئے کریمہ کے تحت گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے، میں روزانہ یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس آئے صلوات میں اللہ نے صلوات کی اہمیت اور صلوات کی فضیلت کے بعد تمام صاحبان ایمان کو محمد و آل محمد پر صلوات بھیجنے کا حکم دیا ہے، لیکن عزیزوں اگر آپ ذرا سا بھی غور کیجئے تو اس آیہ صلوات میں صلوات بھیجنے کے ساتھ ساتھ وسلمو تسلیمہ بھی ہے، صلو علیہ کے ساتھ ساتھ وسلمو تسلیمہ بھی ہے، اور وسلمو تسلیمہ اس بات کی دلیل ہے کہ صرف محمد و آل محمد علیہ السلام پر صلوات بھیجنا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ ان کو تسلیم کرنا بھی ضروری ہے، اور صرف تسلیم کرنا بھی کافی نہیں ہے بلکہ تسلیم ویسے کرنا ہے جیسے تسلیم کرنے کا حق ہے، یہ قرآن کی آیت کا حکم ہے، اور قرآن بڑی وضاحت کے ساتھ وسلمو تسلیمہ کے ذریعے یہ پیغام دے رہا ہے کہ محمد و آل محمد پر درود بھیجنے کے ساتھ صلوات پڑھنے کے ساتھ ان کو تسلیم کرو، ان کی فضیلتوں کو، ان کی عظمتوں کو، وہ درجات، وہ رتبے، وہ اختیارات، وہ معجزات اور وہ فضائل جو ان کو عطا کیے گئے ہیں ان کو بھی تسلیم کرو، یہی تسلیم کرنے کا حق ہے، خالی تسلیم کرنا کافی نہیں ہے بلکہ حق کے تسلیم ادا کرنا ضروری ہے، اس جملے کو میں لگ بھگ ہر مجلس میں روزانہ عرض کر چکا ہوں، لہٰذا اب اس بات کی وضاحت کی زیادہ ضرورت نہیں ہے، میں نے عرض کیا تھا کہ مسئلہ تسلیم کا ہے بھی نہیں، اس لیے کہ تسلیم سب کرتے ہیں، مسئلہ تسلیم کا نہیں، مسئلہ حق تسلیم کا ہے، تسلیم کا جہاں تک معاملہ ہے تو اہل بیت اطہار کو ایک کلمہ پڑھنے والا ایسا نہیں کہ جو تسلیم نہ کرتا ہو، مولا علی کو نبی کا بھائی سب تسلیم کرتے ہیں، لیکن عزیزان گرامی صرف مولا علی کو نبی کا بھائی تسلیم کرنا کافی نہیں ہے، اس تسلیم کے ساتھ حق تسلیم ادا کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ مولا علی صرف نبی کے بھائی نہیں ہیں، بھائی بھی ہیں بھائی ہی نہیں ہیں، یہ جو قرآن میں ان کی مودت کا حکم ہے، پیغمبر کی حدیثوں میں ان کی محبت پر زور دیا گیا ہے، تو یہ صرف تسلیم کے لیے نہیں ہے بلکہ حق تسلیم کو سمجھنے کے لیے ہے،
भाई ये तो हर शख्स तस्लीम करता है ना कि मौला अली भी आए मुद्दत में शरीक हैं, मौला अली भी आए मुद्दत का मज़दाक हैं, मौला अली भी हकदार मवद्दत हैं, ये हर शख्स तस्लीम करता है। अब हक के तस्लीम ये है कि इसका सबब समझना चाहिए कि भाई ये जो इनकी मवद्दत वाजिब की गई तो इसका सबब क्या है। तो अगर सिर्फ तस्लीम की मंजिल देखिए तो आम तौर पर तस्लीम की मंजिल ये है कि भाई मौला अली का जो भी रुतबा है और मौला अली की जो भी मवद्दत है वो इसलिए है कि वो नबी के भाई हैं। तो देखिए भाई भी हैं, अभी मैंने अर्ज़ किया, लेकिन भाई ही नहीं हैं। वो जो उनकी मवद्दत वाजिब की गई है वो सिर्फ़ और सिर्फ रिश्ते की वजह से वाजिब नहीं की गई है। आप दलील पूछे तो दलील ये है कि भाई जिस कुरान में मौला अली की मवद्दत या अहले बैत की मवद्दत को वाजिब करार दिया गया, अहले बैत की मवद्दत को रिसालत की उजरत करार दिया गया, उसी कुरान में नबी की इताअत भी वाजिब करार दी गई है। उसी कुरान में है कि हमारे नबी की इताअत करो, हमारे रसूल की इताअत करो। मुझे बताइए रसूल की इताअत का क्या सबब है? जो रसूल की इताअत वाजिब की गई उसकी क्या वजह है? तो अगर आप वहाँ भी रिश्तों की मंजिल में देखिए तो रसूल खुदा जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पोते भी हैं, रसूल खुदा जनाब अब्दुल्ला के बेटे भी हैं, तो क्या उनकी इताअत सिर्फ इसलिए वाजिब की गई है कि वो जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पोते हैं? उनकी इताअत क्या इसलिए वाजिब की गई है कि वो जनाब अब्दुल्ला के बेटे हैं? तो भाई जो नबी की इताअत वाजिब की गई है वो न जनाब अब्दुल मुत्तलिब का पोता होने की वजह से, न जनाब अब्दुल्ला का बेटा होने की वजह से, वो अल्लाह का रसूल होने की वजह से, साहिब रिसालत होने की वजह से। तो जैसे नबी की इताअत रिश्ते की वजह से नहीं है, रिसालत की वजह से है, वैसे ही मौला अली की जो मवद्दत वाजिब की गई है वो भी सिर्फ रिश्ते की वजह से नहीं है, विलायत की वजह से है। सलावात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। भाई मौला अली के लिए सिर्फ ये तस्लीम करना कि साहब वो नबी के भाई हैं, नबी के दामाद हैं, तो सिर्फ रिश्ता तस्लीम नहीं करना चाहिए। और अगर भाई ही माना जा रहा है तो फिर इस भाई के रिश्ते का भी क्या हक है, इसको तस्लीम करना चाहिए। भाई अगर आप खाली रिश्ते की नज़र से देखें तो मौला अली नबी के भाई हैं, मगर चचाज़ाद भाई हैं। और सिर्फ तारीख़ में मौला अली ही नबी के चचाज़ाद भाई नहीं हैं, बल्कि जनाब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास भी नबी के चचाज़ाद भाई हैं। भाई जो रिश्ता मौला अली का नबी से है वही रिश्ता अब्दुल्ला इब्ने अब्बास का भी नबी से, नबी के एक चचा जनाब अब्बास उनके बेटे अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, नबी के एक चचा जनाब अबू तालिब उनके बेटे मौला अली, तो दोनों का रिश्ता इक्वल है ना, वो भी नबी के चचाज़ाद भाई, ये भी नबी के चचाज़ाद भाई। तो अब अज़ान गिरामी दोनों नबी के चचाज़ाद भाई हैं, लेकिन जो मर्तबा हदीसों के मुताबिक मौला अली का है वो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास का तो नहीं है। तो अगर सिर्फ भाई होने की वजह से मर्तबा है तो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास का वो मर्तबा क्यों नहीं है? इस बात को गौर करना चाहिए। इस गौर करने के बाद ही इंसान हक़ के तस्लीम की मंजिल तक पहुंचेगा। और फिर जहां तक भाई की बात आ रही है, आज 8 मुहर्रम है, अगर जहां तक भाई के रिश्ते को देखिए तो तारीख के दामन एक वाक़िया मिलता है और वो वाक़िया है अक़्दे मुआखात का वाक़िया। ये अक़्दे मुआखात क्या है? तो अक़्दे मुआखात ये है कि पैगंबर इस्लाम जब हिजरत करके मक्के से मदीने आए तो दो तरह के मुसलमान थे, कुछ वो थे जो मुहाजिर कहलाते थे और कुछ वो थे जो अंसार कहलाते थे। मुहाजिर वो थे जो नबी के साथ मक्के से हिजरत करके मदीने आए, और अंसार वो थे जो मदीने के रहने वाले थे और उन्होंने पैगंबर की नुसरत का वादा किया था। तो दो तरह के मुसलमान थे, कुछ मुहाजिर और कुछ अंसार। अब पैगंबर इस्लाम ने एक दिन मदीने में एक तकरीब मुनक़िद की, एक प्रोग्राम अरेंज किया, और उस तकरीब का नाम तारीख में अक़्दे मुआखात है। अक़्दे मुआखात में पैगंबर ने यह एहतमाम फरमाया कि जितने भी असहाब थे सबको जमा किया, और जमा करने के बाद सबको एक दूसरे का भाई बनाना शुरू किया। ये बड़ा मोतबर और बड़ा मशहूर वाक़िया है कि अल्लामा शिबली नोमानी ने अपनी किताब में लिखा है कि पैगंबर इस्लाम ने सबको जमा किया और सबको एक दूसरे का भाई बनाना शुरू किया। मगर अल्लामा शिबली लिखते हैं कि जब नबी ने सबको एक दूसरे का भाई बनाया तो यूं ही भाई नहीं बनाया, मिजाज देख के भाई बनाया, तबीयतें देख के भाई बनाया, शौक़ देख के भाई बनाया। वो लिखते हैं जो जैसा था नबी ने उसको वैसे ही का भाई बनाया। अल्लामा शिबली लिखते हैं कि जो जैसा था नबी ने उसको वैसे ही का भाई बनाया। अब जब सब सबके भाई बन गए तो उस मजमे में एक रह गए नबी और एक बच गए मौला अली,
तो पूछने वालों ने पूछा ये अली किसके भाई हैं, तो नबी ने मौला अली का हाथ अपने सीने पर रखा और फरमाए या अली अंता अखी फि दुनिया वाला आखरा, कि अली आप ही मेरे भाई हैं इस दुनिया में भी और आप ही मेरे भाई हैं आखरत में भी। तवज्जो है आपकी, भाई भाई भी सिर्फ मौला अली ही को मखसूस किया, हालांकि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास भी नबी के चचाजाद भाई हैं। ये क्यों? हक तस्लीम तक नबी को पहुँचाना है, इसलिए नबी को मालूम था कि लोग रिश्ते ही को देखेंगे, तो रिश्ते को भी हक तस्लीम तक पहुँचाने के लिए पैगम्बर एक इंतज़ाम कर रहे हैं। फरमा रहे हैं या अली अंता अखी फि दुनिया वल आखरा, कि ए अली आप ही मेरे भाई हैं इस दुनिया में भी और आप ही मेरे भाई हैं आखिरत में भी। अब देखिए इस वाक़े से एक बात और समझ में आई, और वो बात ये है कि भाई दो तरह के होते हैं। एक भाई वो होता है कि ख़ानदान एक है तो भाई बना, कुनबा एक है तो भाई बना, कबीला एक है तो भाई बना, माँ बाप एक हैं तो भाई बना। भाई एक भाई ख़ानदान की वजह से भाई होता है, एक भाई कुनबे की वजह से भाई होता है, खून की वजह से भाई होता है, रिश्तेदारी की वजह से भाई होता है। एक भाई वो होता है जो ख़ानदान वाला भाई है, लेकिन ये अक़्द मुआक़ात का वाक़िया बता रहा है कि एक भाई वो होता है जो सिर्फ ख़ानदान की वजह से भाई नहीं होता, सिर्फ खून की वजह से भाई नहीं होता, मिजाज की वजह से भाई होता है, तबीयत की वजह से भाई होता है, शौक़ की वजह से भाई होता है। पूरी तवज्जो फरमाइएगा, 8 मुहर्रम की मुनासिबत से ये मजलिस है, वो मिजाज की वजह से, वो शौक़ की वजह से, वो तबीयत की वजह से भाई होता है। अब भाई दो तरह के, एक ख़ानदान वाला, कबीले वाला, खून वाला, और एक मिजाज वाला, एक तबीयत वाला भाई। पूरी तवज्जो सुनिएगा, अब इन दोनों भाइयों में भी एक फ़र्क होता है। वो भाई जो ख़ानदान की वजह से भाई बना, वो भाई जो कबीले की वजह से भाई बना, वो भाई जो खून की वजह से भाई बना, वो भाई बन तो जाता है लेकिन अगर मिजाज एक नहीं होता तो भाई रह नहीं पाता। ये बहुत तवज्जो की बात है, वो भाई बन तो जाता है लेकिन अगर मिजाज एक नहीं होता तो भाई रह नहीं पाता। आप दलील मांगिए तो मैं कुरान से दलील पेश करता हूँ। भाई शरीयत में दो गवाहियाँ चाहिए, दोनों कुरान में मौजूद हैं। मैंने अर्ज़ किया कि वो भाई जो ख़ानदान की वजह से भाई बने, कबीले की वजह से भाई बने, खून की वजह से भाई बने, एक भाई वो होता है, एक वो जो तबीयत और मिजाज की वजह से भाई बने। इन दोनों भाइयों में एक फ़र्क है, फ़र्क ये है कि वो भाई जो ख़ानदान की वजह से भाई बने, खून की वजह से भाई बने, वो भाई बन तो जाता है मगर मिजाज और तबीयत एक ना हो तो भाई रह नहीं पाता। दलील ये है कि दुनिया के सबसे पहले भाई हाबील और काबील जैसे भाई, दोनों के माँ बाप एक, दोनों का ख़ानदान एक, दोनों की रगों में दौड़ने वाला खून एक। भाई ख़ानदान एक था, कबीला एक था, लेकिन मिजाज एक नहीं था, तबीयत एक नहीं थी। भाई काबील ने ख़ानदान की वजह से काबील को हाबील का भाई बनाया, खून ने काबील को हाबील का भाई बनाया, लेकिन मिजाज एक नहीं था, काबील का मिजाज और था, जनाबे हाबील का मिजाज एक और था। तो काबील भाई बन तो गया मगर भाई रह नहीं पाया। ये पहली गवाही है, शरीयत दो गवाहियाँ मांगती है, दोनों गवाहियाँ मौजूद हैं। दूसरी गवाही जनाबे यूसुफ़ के भाइयों से मिली, वहाँ भी ख़ानदान एक है, वहाँ भी खून एक है, वहाँ भी कबीला एक है, वहाँ माएँ अलग अलग थीं मगर बाप सबके एक, हज़रत याकूब सबके बाप थे, वहाँ बाप एक था, ख़ानदान एक था, खून एक था। वहाँ भी यही मसला हुआ कि यूसुफ़ के भाइयों को ख़ानदान ने भाई बनाया, खून ने भाई बनाया, बाप ने भाई बनाया, लेकिन मिजाज एक नहीं था तो वो भाई रह नहीं पाए। तवज्जो है आपकी, भाई कुरान गवाही दे रहा है कि वो भाई जो सिर्फ खून की वजह से भाई बनते हैं, जो सिर्फ ख़ानदान की वजह से भाई बनते हैं, लेकिन अगर मिजाज एक नहीं होता तो वो भाई रह नहीं पाते। अब एक ये फहरिस्त है भाइयों की, अब मैं आपको एक फहरिस्त और सुनाता हूँ। भाई एक फहरिस्त वो है जिसमें काबील और हाबील जैसे भाई हैं, जिसमें यूसुफ और बरादरान यूसुफ जैसे भाई हैं। एक फहरिस्त मेरे पास और है जिसमें हज़रत ईसा और यहिया जैसे भाई हैं, जनाबे मूसा और जनाबे हारून जैसे भाई हैं, पैगंबर आखिर और मौला अली जैसे भाई हैं, अरे इमाम हुसैन और जनाबे अब्बास जैसे भाई हैं। सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। भाई ये भाइयों की फहरिस्त, ये दूसरी फहरिस्त है। एक वो फहरिस्त है जिसमें काबील और हाबील जैसे भाई, जिसमें यूसुफ और बरादरान यूसुफ जैसे भाई,
इस फहरिस्त में जनाब ईसा और यहिया जैसे भाई, जनाब मूसा और हारून जैसे भाई, पैगंबर आखिर और मौला अली जैसे भाई, इमाम हुसैन और जनाब अब्बास जैसे भाई। अब देखे ये फहरिस्त जो मैंने दूसरी फहरिस्त सुनाई है, ये सिर्फ ख़ानदान वाले भाई नहीं हैं, इनमें सिर्फ ख़ानदान एक नहीं है, सिर्फ खून एक नहीं है, सिर्फ कबीला एक नहीं है, इनका मिजाज भी एक है, इनकी तबीयत भी एक है। और दलील ये है कि जनाब यहिया ने जनाब ईसा के भाई होने का हक अदा किया, ऐलान किया कि सिर्फ खून एक नहीं है, सिर्फ कबीला एक नहीं है, मिजाज भी एक है। हारून ने मूसा के भाई होने का हक अदा किया और ऐलान किया कि सिर्फ ख़ानदान एक नहीं है, मिजाज भी एक है। मौला अली ने पैगंबर आखिर के भाई होने का हक अदा किया और ऐलान किया कि सिर्फ ख़ानदान एक नहीं है, मिजाज भी एक है। अब जैसे यहिया ने ईसा के भाई होने का हक अदा किया, जैसे हारून ने हज़रत मूसा के भाई होने का हक अदा किया, जैसे मौला अली ने पैगंबर आखिर के भाई होने का हक अदा किया, वैसे ही जनाब अब्बास ने मौला हुसैन के भाई के हक होने भाई का हक अदा किया, भाई होने के हक को पूरा किया। और ये दलील है कि मौला अब्बास भी इमाम हुसैन के सिर्फ ख़ानदान की वजह से भाई नहीं हैं, सिर्फ खून की वजह से भाई नहीं हैं, मिजाज की वजह से भाई हैं। जैसे यहिया और ईसा का मिजाज एक, हारून और मूसा का मिजाज एक, मौला अली और नबी का मिजाज एक, वैसे ही मानना पड़ेगा कि जनाब अब्बास और मौला हुसैन का भी मिजाज एक है। सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। भाई ये जो फहरिस्त है, ये सिर्फ ख़ानदान की वजह से भाई नहीं है, सिर्फ खून की वजह से भाई नहीं है, यहाँ मिजाज भी एक है, यहाँ तबीयत भी एक है, दलील मौजूद है। वह फ़र्क ये है कि जनाब यहिया ने ईसा के भाई होने का हक अदा किया मगर उनको भाई कह भी दिया, जनाब हारून ने जनाब मूसा के भाई होने का हक अदा किया मगर उनको भाई कह भी दिया, मौला अली ने पैगंबर आखिर के भाई होने का हक अदा किया मगर भाई कह भी दिया। लेकिन लाखों सलाम अज़मत जनाब अब्बास पर कि यह दुनिया का वाहिद भाई है कि जिसने हक अदा किया है भाई होने का मगर ऐलान करता रहा है ग़ुलाम होने का। अल्लाह अकबर। यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ गए होंगे, लेकिन अभी मसाइब नहीं है, आपकी आंखों में आंसू आएँ यही कबूलियत मजलिस की दलील है। सुने, ये वाहिद भाई है कि जिसने हक अदा किया है भाई होने का, लेकिन अपने को हमेशा इमाम हुसैन का ग़ुलाम कहा, कभी अपने मुंह से अपने आप को इमाम हुसैन का भाई नहीं कहा, हक अदा किया भाई होने का लेकिन ऐलान करते रहे ग़ुलाम होने का। अब समझ में आता है कि जनाब सैयदा ने जनाब अब्बास को अपना बेटा क्यों कहा। भाई जनाब सैयदा ने जनाब अब्बास को अपना बेटा इसलिए कहा कि तूने हक अदा किया है भाई होने का, लेकिन तू अपने भाई से मेरे हुसैन अपने मुँह से अपने मेरे हुसैन को अपना भाई नहीं कह रहा है, तो तू न कहे, मैं ख़ुद तुझे अपना बेटा कह दे रही हूँ। अल्लाह अकबर। भाई जनाब सैयदा ने जनाब अब्बास को बेटा कहा, किस सैयदा ने बेटा कहा? उस सैयदा ने कि जिसके लिए हदीसे किसा कह रही है कि जब जिब्रील ने पूछा कि चादर के नीचे कौन है, तो आवाज़ दी जा रही हूँ फ़ातिमा व अबूहा व बालोहा व बनूहा। भाई बताया जा रहा है अहले बैत कौन हैं, जिब्रील पूछ रहा है चादर के नीचे कौन हैं, बताया जा रहा है सैयदा के बाबा हैं, सैयदा के शौहर हैं, सैयदा के बेटे हैं। देखिए क्या क्या समझाया जा रहा है, समझाया जा रहा है अहले बैत, समझो अहले बैत कहते किसे हैं। भाई चादर की वजह से अहले बैत नहीं हैं, सैयदा की वजह से अहले बैत हैं। अहले बैत कौन है, हदीस किसा पहचानवा रही है कि कौन अहले बैत होगा। जो सैयदा का बाबा होगा वो अहले बैत, जो सैयदा का शौहर होगा वो अहले बैत, जो सैयदा का बेटा होगा वो अहले बैत, जो सैयदा का बेटा होगा वो अहले बैत, जो सैयदा का बेटा होगा वो अहले बैत। मेरी बात पहुंच गई होगी। अरे जिसे तारीख कहे कि ये सैयदा के बेटे वो भी अहले बैत, तो जिसे सैयदा खुद कह दे कि अब्बास मेरा बेटा, अल्लाह अकबर। भाई जनाब अब्बास को सैयदा ने अपना बेटा नहीं कहा है, बेटा कह के शामिल आए तथीर कर लिया है, शामिल चादर तथीर कर लिया है। कोई हैरत की बात नहीं है कि जनाब अब्बास शामिल अहले बैत कैसे हो गए। अरे अब्बास तो अब्बास हैं, तारीख की आंखों ने देखा कि फारस की वादी से एक अली का चाहने वाला चला, नाम सलमान था, दिल में मारिफत अली थी, चलते चलते मौला अली के कदमों के आंगन में बैठ गया।
एक दिन आवाज़ आई कि सलमानो मिन्ना हिलल बैत, हम वहीं से समझे कि जब अली के कदमों के आंगन में बैठने वाला मिन्ना अहलल बैत है तो अली की गोद के गुलशन में खेलने वाला शामिल अहले बैत है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। और किया जाने गिरामी आपने, ऐसा भाई अगर भाई को भी देखिए तो ऐसा भाई कि अपने मुंह से अपने आप को इमाम हुसैन का भाई नहीं कहा, अपने आप को ग़ुलाम कहते थे उनका, तो जनाब सैयदा ने अपना बेटा कह दिया। तो अज़ाने गिरामी बात कहाँ तक आई। तो बहरहाल अगर रिश्ता देखा जाए तो रिश्तों में भाइयों की दो फेरिस्तें हैं, एक हाबील व काबील वाली, यूसुफ उनके भाइयों वाली, और एक फेरिस्त ये है जनाब मूसा और जनाब हारून वाली, मौला अली और पैगंबर आखिर वाली, इमाम हुसैन और जनाब अब्बास वाली। अब देखिए बस आखिरी मंजिल है। अब ये कौन हैं रिश्ते में भाई हैं? जनाब मूसा और हारून भाई भाई हैं, पैगंबर आखिर व मौला अली भाई भाई हैं, मौला हुसैन और जनाब अब्बास भाई भाई हैं। अब रिश्ते में भाई हैं लेकिन अब हक़ तस्लीम तक पहुंचाना है। भाई देखिए कुरान इशारे कर रहा है कि सिर्फ रिश्ते तस्लीम न करना, रिश्तों के साथ ओहदे भी तस्लीम करना। मैं अपने मौजू पर कायम हूँ, ओहदे भी तस्लीम करना। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि जनाब हारून जनाब मूसा के भाई हैं, रिश्ता है। मगर जनाब मूसा ने भी एक दिन दुआ की के पालने वाले मेरे भाई को मेरा वज़ीर बना दे, मेरे भाई हारून को मेरा खलीफा बना दे। देखिए वहाँ रिश्ता है मगर मूसा सिर्फ रिश्ते पर मुतमईन नहीं है, वो चाह रहे हैं ओहदा भी आ जाए। यह हक़ के तस्लीम तक पहुँचाना है। वो चाह रहे हैं सिर्फ रिश्ता ना रहे, ओहदा भी आ जाए, मेरा भाई भी ओहदेदार बन जाए, मेरे भाई को भी ओहदा वजारत मिल जाए। भाई वो मूसा हैं अपने भाई के लिए हाथ उठा रहे हैं कि मेरे भाई को ओहदेदार बना दे। भाई पैगंबर आखिर को देखिए तो मूसा को तो अपने मुंह से दुआ करना पड़ी कि अल्लाह मेरे भाई हारून को मेरा वज़ीर बना दे, लेकिन पैगंबर आखिर को तो खुद दुआ भी नहीं करना पड़ी। वहाँ तो गदीर में खुद अल्लाह ने हुक्म दिया कि पहुँचा दो जो नाजिल किया जा चुका है, अगर ये न किया तो कुछ न किया। सलावात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो भाई वहाँ हारून मूसा के भाई हैं, रिश्ता है, मगर वहाँ भी रिश्ता सिर्फ रिश्ते तक नहीं रहा, ओहदे तक पहुंचा। मौला अली नबी के भाई हैं, यहाँ भी रिश्ता है मगर रिश्ता सिर्फ रिश्ते तक नहीं रहा, ओहदे तक रहा। तो जो मूसा का भाई था वो सिर्फ रिश्तेदार नहीं रहा, ओहदेदार भी बना। जो पैगंबर आखिर का भाई था वो सिर्फ रिश्तेदार नहीं रहा, ओहदेदार भी बना। तो फिर जो मौला हुसैन का भाई है वो भी सिर्फ रिश्तेदार नहीं रहेगा, अलमदार भी बनाया जाएगा। सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। भाई अलमदारी भी तो एक ओहदा है, अलमदारी भी एक ओहदा है। अलमदारी ऐसा ओहदा है कि इस ओहदे की भी शर्तें हैं, जैसे ओहदे नबूवत है, जैसे ओहदे रिसालत है, जैसे ओहदे इमामत है, वैसे अलमदारी का भी एक ओहदा है, इसकी भी शर्तें हैं। जैसे अल्लाह हरेक को नबी नहीं बनाता है, जैसे अल्लाह हरेक को रसूल नहीं बनाता है, जैसे अल्लाह हरेक को इमाम नहीं बनाता है, वैसे हरेक को अलमदार भी नहीं बनाया जाता है। अल्लामा नजमुल हसन करारवी ने अपनी किताब में तहरीर किया है कि अलमदारी ऐसा होता है कि जिस वक्त काबील ने जनाब हाबील को कत्ल कर दिया, वो जनाब आदम के एक और बेटे जिनका नाम हज़रत शीस था, हज़रत शीस में और काबील में जंग हुई तो काबील शयातीन का लश्कर लेके बढ़ा और जनाब शीस की मदद के लिए अल्लाह ने फरिश्ते भेजे, लेकिन जब फरिश्ते जनाब शीस की मदद करने के लिए आए तो तहरीर है किताब में रवायत मौजूद है कि हाथ में सफ़ेद रंग के अलम लेके आए। लीजिए अजीब मंजिल है कि अल्लाह ने फरिश्तों को मदद के लिए भेजा मगर अलम दे के भेजा, फरिश्तों को मदद के लिए भेजा मगर अलम दे के भेजा। भाई समझाया गया कि मददगार वही होता है जो अलमदार होता है। सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। भाई आलम की सबसे पहली तारीख है कि जनाब शीस की मदद के लिए जो फरिश्ते आए वो हाथ में सफ़ेद रंग के अलम लेके आए, और फिर ज़मीन पर आलम की तारीख भी किताब में मौजूद है कि ज़मीन पर सबसे पहला आलम जनाब इब्राहिम ने बनाया है। वो हज़रत इब्राहिम जिन्होंने खाने काबा तामीर किया उन्होंने सबसे पहला आलम बनाया है। ये अजीब बात है कि हाथ एक था, तामीरें दो हुई हैं। जिस हाथ से काबे की तामीर हुई है
उसी हाथ से अलम की तामीर हुई है। भाई जनाब इब्राहिम ही ने अलम भी बनाया है और जनाब इब्राहिम ही ने काबा भी बनाया है। एक हाथ से दो काम हुए, जिस हाथ ने अल्लाह का घर बनाया उसी हाथ ने अलम सजाया। अब सोचने की बात है कि हाथ एक था, तामीरें दो थीं, तो इबादत होंगी तो दोनों इबादत और बिदत होंगी तो दोनों बिदत। सलावात पढ़े मोहम्मद वाल मोहम्मद। तो अज़ाने गिरामी, अलमदारी एक बड़ा अहम होता है, अलम की भी बड़ी अहमियत है और अलमदारी की बहुत अहमियत है। बस आखिर गुफ्तगु है, जैसे नबूवत के लिए शर्तें हैं, रिसालत के लिए शर्तें हैं, इमामत के लिए शर्तें हैं, वैसे ही अलमदारी के लिए भी शर्तें हैं। तारीख गवाह है कि पैगंबर इस्लाम एक जंग में मौला अली को हुक्म खुदा से मदीने में छोड़ के बग़ैर मौला अली को लिए जंग के लिए निकले। अब जंग होने वाली थी और अलम मौजूद था, अलमदार मौजूद नहीं था, तो नबी ने भरे हुए मजबे पर नज़र डाली और पूछा कि कोई है जिसे कुरान याद है। देखिए ओहदा अलमदारी का है और नबी ने सवाल कुरान का किया कि कोई है कि जिसको कुरान याद है। तो एक खामोशी, एक सन्नाटा सा तारी था। एक 14 बरस का लड़का अपनी जगह से उठा, उसने कहा या नबी अल्लाह मुझे पूरा कुरान तो याद नहीं है लेकिन सूरह बकरा याद है। ये अजीब बात है कि सबसे छोटे को सबसे बड़ा सूरह याद था और बड़ों बड़ों को छोटा सा भी याद ना था। तो जैसे ही नबी से उस लड़के ने कहा कि मुझे सूरह बकरा याद है, तो नबी ने कहा सुनाओ। उसने सूरह बकरा सुनाया, नबी ने अलम उठाया, उस लड़के के हाथों में दे दिया। तो लोगों ने कहा या नबी अल्लाह इतने कमसिन लड़के को आपने अलमदार बना दिया। तो एक जुमला नबी के होंठों पर आया, फरमाया इसके साथ कुरान है, इसके साथ कुरान है। नबी ने अलमदारी की एक शर्त बताई कि अलमदार वही होता है जिसके साथ कुरान होता है। भाई कुरान का पास होना और है, कुरान का साथ होना और है। इसका मतलब अलमदार होने के लिए कुरान का साथ होना ज़रूरी है। अब समझ में आया नबी ने मौला अली के लिए क्यों कहा था कि अली कुरान के साथ हैं, कुरान अली के साथ है। ये पहली शर्त थी अलम की और अलमदारी की कि नबी ने एक 14 बरस के लड़के को अलम दिया, उसे अलमदार बनाया। और दूसरी शर्त, वो आखिरी शर्त, वो मशहूर शर्त, जंगे खैबर की शर्त कि कल अलम उसे दूंगा जो करार होगा, गैर फरार होगा, रजुल होगा, मर्द होगा, अल्लाह और रसूल उसको चाहते होंगे, वो अल्लाह और रसूल को चाहता होगा। भैया खैबर में अलमदारी की मशहूर शर्तें हैं। अब सुनिए आखिर में गुफ्तगू 8 मुहर्रम की मुनासिबत से, जनाब अब्बास की मुनासिबत से जिक्र हो रहा है। दो मैदान हैं, दो मंजर हैं, दो अलम देने वाले हैं और दो अलम लेने वाले हैं। भैया खैबर का मैदान, एक करबला का मैदान, एक मैदान में अलम देने वाले नबी हैं, एक मैदान में अलम देने वाले इमाम हुसैन हैं। भाई अभी अलम देने वालों की बात कर रहा हूँ। खैबर में नबी ने अलम दिया, करबला में मौला हुसैन ने अलम दिया। एक मंजिल पर अलम देने वाले नबी, एक जगह अलम देने वाले इमाम हुसैन। खैबर में नबी ने अलम दिया, करबला में मौला हुसैन ने अलम दिया। तो अलम देने वालों में तो कोई फ़र्क नहीं है, जैसा अलम देने वाला खैबर में है वैसे ही अलम देने वाला करबला में है। अलम देने वालों में तो कोई फ़र्क नहीं है, नाना नवासे में तो कोई फ़र्क नहीं है। अगर कोई कहे कि फ़र्क है तो मैं कहूँगा गलत। हदीस याद करो, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, मेरा हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। तो भाई एक करबला का मैदान, एक खैबर का मैदान, जैसा अलम देने वाला खैबर में था वैसा ही अलम देने वाला करबला में था। तो जब अलम देने वालों में फ़र्क नहीं है तो मानना पड़ेगा कि अलम लेने वालों में भी कोई फ़र्क नहीं है। मानना पड़ेगा जैसा अलम लेने वाला खैबर में था वैसा ही अलम लेने वाला करबला में था। भाई करबला और खैबर के अलमदारों में भी कोई फ़र्क नहीं है, बाप बेटे में भी कोई फ़र्क नहीं है, मौला अली और जनाब अब्बास में भी कोई फ़र्क नहीं है। आप मेरी बात की तायीद करेंगे कि बेशक कोई फ़र्क नहीं, मगर मैं अर्ज़ करूँगा जी नहीं, ऐसा नहीं है। एक फ़र्क है, भाई खैबर में मौला अली अलमदार बने, करबला में जनाब अब्बास अलमदार बने। एक फ़र्क है, वो फ़र्क ये है कि जिस मजमे में मौला अली को अलम मिला वो मजमा और था, और जिस मजमे में जनाब अब्बास को अलम मिला वो मजमा और था। भाई खैबर का मजमा मखलूत था, खैबर के मजमे में ना अहल भी थे,
मगर करबला का मजमा अल्लाहु अकबर ऐसा मजमा आसमान की आँखों ने देखा नहीं, ऐसा मजमा ज़मीन के सीने पे आया नहीं। भाई ख़ुद मौला हुसैन ने कहा था कि जैसे मुझे मिले मेरे नाना को भी नहीं मिले। भाई जैसा मजमा करबला में था वैसा मजमा आसमान की आँखों ने देखा नहीं। ज़ा एक सरसरी सी नज़र करबला के मजमे पर डालिए, ऐसा मजमा कि हबीब इब्ने मज़ाहिर जैसा रजुल फ़कीह मौजूद, सईद व ज़ुहैर जैसी सपर नमाज मौजूद, अबू समामा सैदावी जैसा आशिक नमाज मौजूद, अरे कासिम को देखिए तो शब्बर मौजूद, अकबर को देखिए तो पैंबर मौजूद, झूले को देखिए तो हैदर मौजूद। अल्लाह अकबर, ये मैं मसाइब के सीने से आपको फ़ज़ाए सुना रहा हूँ। भाई कासिम को देखा तो हज़रत शब्बर चले आ रहे हैं, अली अकबर को देखा तो ख़ुद पैंबर चले आ रहे हैं, झूले को देखिए तो ये हैदर चले आ रहे हैं। ये जो झूले में हैं ये भी हैदर हैं, अली असगर, इनमें और अली मुर्तज़ा में कोई फ़र्क नहीं है। आ यकीन ना आए तो तारीख़ को देख लीजिए, भाई ज़ुलशीरा में कोई नहीं था, नबी ने आवाज़ लगाई तो वो अली निकले, जब करबला में कोई नहीं रह गया मौला हुसैन ने सदा बुलंद की तो ये अली निकले। अरे उस अली ने झूले में कल्ले अजदर चीरा है, इस अली ने आगोश हुसैन में कल्ले यजीदियत को चीरा है। अल्लाह अकबर, बस तमाम है गुफ्तगू। तो ऐसे मजमे में जनाब अब्बास को अलम मिला। मैं कहूँगा ए मेरे मौला, ए कुल्ले ईमान, ए मर्द मैदान, ए वसी रसूल, ए शोहर बतूल, ए जनाब अमीर, ए मौलाए गदीर, ए कुतबुल अख्ताब, ए हबीबुल अहबाब, ए मेरे मौला मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं कह सकूँ कि जिस मजमे में आप को आलम मिला वो मजमा था और जिसमें आपकी तमन्ना अब्बास को आलम मिला वो मजमा है। और मुझे कहने दीजिए या अली के पत्थरों के बीच में हीरे का चमकना और है, और हीरों के बीच में हीरे का चमकना और है। बस अजीजों, गुफ्तगू तमाम हो रही है। पत्थरों के बीच में हीरे का चमकना और है, ओ हीरों के बीच में हीरे का चमकना और है। अल्लाह अकबर, ऐसे मजमे में जनाब अब्बास को अलम मिला, ऐसे मजमे में जनाब अब्बास अलमदार बने। वो अलमदारी भी एक ओहदा है, उस ओहदे का मिलना बता रहा है कि जनाब अब्बास को भी सिर्फ इमाम हुसैन का भाई ना मानना, यहाँ भी सिर्फ रिश्ता तस्लीम ना करना, हक़ तस्लीम यह है कि उनको अलमदार लश्कर हुसैनी तस्लीम करना। ऐसा अलमदार, ऐसा अलमदार कि आलमदारी का लकब, आलमदार का टाइटल, नबी की हदीस पढ़िए तो मौला अली के लिए रिज़र्व है, मौला अली के लिए वक्फ़ है। नबी ने फरमाया था या अली अंता साहिब लिवाई फिर दुनिया वाला आखरा, कि अली आप ही मेरे आलमदार हैं इस दुनिया में भी और आप ही मेरे आलमदार हैं आखरत में भी। लेकिन ज़रा गौर कीजिए कि लकब आलमदार मौला अली के लिए हदीस के मुताबिक, लेकिन जैसे ही लफ्ज़ आलमदार आता है तो बाप से पहले बेटे का ख्याल आता है, जैसे ही लफ्ज़ आलमदार आता है तो बाप से पहले जनाब अब्बास का ख्याल आता है। भाई आलमदार, मैंने कहा आलमदार, आपके जहन में किसका नाम आया? जनाब अब्बास का नाम आया। इसका सबब भी समझते चलिए कि ये बाप का लकब बेटे के लिए इस्तेमाल होता है। लफ्ज़ आलमदार आता है तो मौला अली से पहले जनाब अब्बास का ख्याल आता है। इसका सबब अजीज़ों ये है कि 34 मरतबा अल्लाह अकबर, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा सुभान अल्लाह, ये अल्लाह का जिक्र है। मगर ये अल्लाह का जिक्र एक धागे में पिरोया गया और वो धागा गिलाफ़ बन के दस्ते सैयदा के काबे से मस हो गया, तो अब जिक्र अल्लाह का है मगर कहलाता है तस्बीह है सैयदा। अल्लाह का जिक्र अल्लाह का जिक्र नहीं कहलाता, तस्बीह है फातिमा कहलाता है। जनाब कुमैल मौला अली के सहाबी मौला अली के पास आए और कहा या अली कोई दुआ तालीम कीजिए। मौला अली ने उन्हें एक दुआ सिखाई, दुआ मौला अली की थी लेकिन कहलाती है दुआए कुमैल। बस बात तमाम हुई, मौला अली की दुआ दुआए कुमैल कहलाती है। भाई अल्लाह का जिक्र दस्ते सैयदा में आया तो अल्लाह का जिक्र नहीं तस्बीह सैयदा कहलाया। अली की दुआ कुमैल ने ज़बान पर ऐसे सजाई कि अब अली के नहीं दुआए कुमैल कहलाई। तो बाप का आलम करबला में बेटे ने ऐसे उठाया कि बाप का लकब अब बेटे ही के हिस्से में आया। क्या जानो दिले है दरे करार अलमदार, ए कुवते दस्ते शहे अबरार अलमदार।
तो मर गए, अब मेरा आलम कौन उठाए, अब किसको करूं फौज का सरदार अलमदार। दिखला दो फिर एक बार मुझे चांद सी सूरत, मरता है तेरा तालिब दीदार अलमदार। अरे जब तक सफ़े मातम मेरी दुनिया में बिछेगी, रोएंगे तुझे मेरे आज़ादार अलमदार। आज़ीज़ो आज घर घर जनाब अब्बास का मातम होगा। अल्लाह अकबर, जनाब अब्बास के आलम सजे हुए हैं। आगा सरोज ने दो अजम मिसरे कहे कि लोग जब अज़ा खानों से बाहर लोग लाते हैं अलम, जब अज़ा खानों से बाहर लोग लाते हैं अलम, अरे किस कदर महसूस होती है कभी अब्बास की। या जब नाम है जनाब अब्बास का नाम है नामी मौला अब्बास पे जाने कुर्बान हो जाए, जाने निसार हो जाए, हमारे आंसुओं के नजराने जनाब अब्बास की बारगाह में पेश हैं। आज घर घर जनाब अब्बास की हाजिरी होती है। देखिए क्या मर्तबा अल्लाह ने जनाब अब्बास को इनायत किया है। करबला में इमाम हुसैन के जितने असाब हैं, जितने अंसार हैं, सब बेमिसाल हैं, सब बेनज़ीर हैं, सब बेअदील हैं, लेकिन जनाब अब्बास का अजब रुतबा है। और जनाब अब्बास को अल्लाह ने अजब मर्तबा अता किया है कि यूँ आम तौर पे अगर हमको ठोकर लगे तो हम मौला अली को पुकारते हैं, हमें ठोकर लगे हम या अली मदद कहते हैं। लेकिन ये मजलिस ऑनलाइन हो रही है, घर पर हमारी माँ बहनें भी सुन रही होंगी, वो गवाही देंगी कि अगर कोई बहुत बड़ी मुश्किल आ जाए, कोई बीमारी, कोई परेशानी आ जाए, तो सीधे औरतें जनाब अब्बास के दरगाह जाती है, मौला अब्बास के पास पहुंचती है, या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास की आवाज़ें बुलंद करती है। ये क्या मामला है कि जब भी कोई मुसीबत आए, मुश्किल आए, यूँ हमारी फितरत, हमारी आदत में मौला अली का नाम लेना शामिल है। लेकिन ख़वातीन ख़ास करके जब कोई मुश्किल आती है तो जनाब अब्बास को पुकारती हैं, जनाब अब्बास के अलम में दुआ मांगती हैं। तो अज़ीज़ाने गिरामी, ये भी करबला ही से आया है, ये सब करबला से आया है। लेकिन करबला में इमाम हुसैन के साथ जो बीबियाँ थीं, जो बहनें थीं, जो अजवाज थीं, सबसे आधा भरोसा जनाब अब्बास के ऊपर था। जब तक जनाब अब्बास पे सबका बड़ा दिल कवि था, सकीना का दिल कवि है कि चचा अब्बास मौजूद हैं, बीबी जैनब का दिल कवि है कि भैया अब्बास मौजूद हैं, मौला हुसैन का दिल कवि है कि भैया अब्बास मौजूद हैं, जनाब कासिम का दिल कवि है कि चचा अब्बास मौजूद हैं, जनाब अली अकबर का दिल कवि है कि चचा अब्बास मौजूद हैं। अरे अब्बास इमामों तक के भरोसे का नाम है, अब्बास जैनब के भरोसे का नाम है, अब्बास सकीना के इत्मीनान का नाम है। ये जो हमारे घरों में हमारी माँ बहनों को जनाब अब्बास पर इतना भरोसा है, ये भी करबला से आया है। बस अजीज़ों सुने, गुफ्तगू तमाम हो रही है, मुख्तलिफ मजालिस आप सुनेंगे और जनाब अब्बास की शहादत सुनेंगे। मैं मुझे पूरी शहादत नहीं पढ़ना, मैं सिर्फ अपनी बात की तरफ इशारा करूँ और गुफ्तगू को तमाम कर दूँगा। ये जो हमारे घर की बहनों को और माँ बहनों को जनाब अब्बास पर यकीन है, ये भी करबला से आया है। और करबला का मंज़र ये नज़र आया कि जब जनाब अब्बास के शान कलम हुए, आप दरिया के किनारे शहीद हुए, मौला हुसैन ने मर्सिया पढ़ा के या अखी अब्बास अलानन कतरा जारी, अब्बास तेरे मरने से कमर हुसैन की टूट गई। और मौला हुसैन को वसीयत थी जनाब अब्बास की कि मेरा लाशा ना उठाइएगा, तो लाशा तो आया नहीं था। इमाम हुसैन जनाब अब्बास का अलम लेके आए थे, अलम लेके आए थे। अब जो अलम लेके इमाम हुसैन खेमे के करीब आए, और जैसे ही अलम आया और जनाब सकीना ने अलम से बहता हुआ खून देखा और सूखे हुए कूजे ज़मीन पर पटक दिए गए कि अब अब्बास नहीं आए तो पानी भी नहीं आएगा, अब अब्बास नहीं आए तो तश्नगी भी न बुझेगी, जनाब ज़ैनब आगे बढ़ी। आगे बढ़ के आपने अपने भाई अब्बास का अलम लिया, वो अलम को खेमे के अंदर लाई, वो अलम को कालीन पर ऐसे लिटा दिया गया जैसे अब्बास का लाशा ज़मीन पर रखा जा रहा। फिर बीबी जैनब ने आवाजें दी, आओ रबाब करीब आ जाओ, आओ लुबाबा करीब आ जाओ, आओ उम्मे कुलसूम अलम के पास आओ, आओ सकीना इधर आ जाओ, आओ रुकैया इधर आ जाओ। जनाब जैनब ने सारी बीबियों को अलम के चारों तरफ जमा किया, बीबियां अलम के चारों तरफ हल्का बना के खड़ी हो गईं। देखिए एक बात मुझे अर्ज करना है जिसके लिए मैंने तमहीद तैयार की है। भाई खेमे में लाशें आते थे, सुबह से लाशें आ रहे थे, और जब भी
किसी का लाशा आता था तो बीवियां मातम करती थी, मगर जिस शहीद का लाशा आता था उस शहीद का नाम लेके मातम किया जाता था। जनाब कासिम का लाशा आया, वाह कासिमा कह के मातम किया गया। जनाब अली अकबर का लाशा आया, वाह अली अकबरा कह के मातम किया गया। हुसैन के गले पर खंजर चला, वाह हुसैन कह के मातम किया गया। लेकिन जब जनाब अब्बास का आलम आया, बीवियों ने चारों तरफ हल्का बनाया। जनाब ज़ैनब ने कहा अपनी अपनी चादरों के कोने अब्बास के आलम पर डालो। चादरें अब्बास के आलम पर डाली गई जैसे कफन पहनाया जा रहा हो। फिर जनाब ज़ैनब ने कहा मेरे साथ मातम करो। भाई होना ये चाहिए था कि आवाज आती वाह अब्बासा, लेकिन वाह अब्बासा की आवाजें बीवियों के लबों पर न थी। आवाज आ रही थी वाह इज्जता, वाह गुरबता, वाह हुरमता। अरे हमारी इज्जत के रखवाले, अरे हमारी इज्जत के मुहाफिज, अल्लाह अकबर। बस तमाम हुई मजलिस। जनाब अब्बास कैसा भरोसा था कि बीवियों ने उनके आलम पर वाह इज्जता कह के मातम किया, उनके लाशे के ऊपर, उनके आलम के ऊपर वाह हुरमता कह के मातम किया। हाँ, क्या भरोसा है जनाब अब्बास पर। ये सिर्फ खेमे में बीवियों तक महदूद नहीं था, वो मौका भी आ गया कि मौला हुसैन घोड़े से ज़मीन पाए। किसी ने नेजा मारा, किसी ने तलवार मारी, गले पर खंजर फेरने के लिए शिमर आगे बढ़ा। रवायत है कि शिमर मलून ने 12 मरतबा हजरत के गले पर खंजर चलाया। जब शिमर ने पहली मरतबा खंजर चलाया, इमाम ने कहा वाह जद्दा, अपने नाना को पुकारा। दूसरी मरतबा खंजर चला, इमाम ने कहा वाह उम्मा, अपनी अम्मा को पुकारा। तीसरी मरतबा खंजर चला, इमाम ने कहा वाह बता, अपने बाबा को पुकारा। लेकिन रवायत बताती है कि 12 मरतबा खंजर चला था। एक बार नाना को पुकार चुके, एक बार अम्मा को पुकार चुके, एक बार बाबा को पुकार चुके, इसके बाद 9 मरतबा खंजर चलता रहा। इमाम ने ना नाना को पुकारा, ना अम्मा को पुकारा, ना बाबा को पुकारा, सिर्फ एक आवाज मौला हुसैन दे रहे थे वाह अब्बासा, अरे मेरे अब्बास, अरे मेरे अब्बास, अरे मेरे अब्बास। अल्लाह अल्लाह।